सो हे गाइस, आज हम लगा रहे थे बहुत सारा बेबी प्लांट जो बड़ा होके बहुत हाई प्राइस रेंज में रहता है। तो पहले हम 300 पीस लगा चुके हैं, अभी हम 100 पीस लगाएंगे। मेरे बड़े भैया, हम और मेरे पापा लगा रहे थे। ये थोड़ी देर दिन बड़ा होगा, उसके बाद इसको मिट्टी में लगाना चाहिए। आप भी कोशिश कीजिए बहुत सारा पेड़ लगाने की, हम भी लगा रहे हैं क्योंकि पेड़ लगाने से नेचर भी अच्छा रहते हैं और गर्मी भी कम होती है। तो लगाना चाहिए पेड़। ये देखो बहुत सारे, ये देखो एक टावर है इधर, बहुत सारे पेड़ इधर भी है, लेकिन ये हम 100 पीस लगाएंगे। ये 10 साल बाद बहुत हाई कॉस्ट होगा इसका, इसलिए हम अभी लगा रहे हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय।